एक तरफ वो लोग हैं जो मुसलमानों की लिंचिंग को ग्लोरीफाई करते हैं, प्रोवोक करते हैं कि उनको मारा पीटा जाए, उनको लिंच किया जाए, उनके घरों को बुलडोज़ किया जाए, बाकायदा बड़े-बड़े सम्मेलन होते हैं। और एक तरफ ये मुसलमान है, जो किसी भी हाल में हार ही नहीं मान रहा है। देखिए मुज़फ्फरनगर का वीडियो है और होली में जो बारात निकलती है, उसमें मुसलमान इन होली खेलने वाले जो हिंदू भाई हैं, उन पर फूल बरसा रहे हैं। तो यही तो हिंदुस्तान है, जिसको वो ख़त्म करना चाहते हैं और ये वो लोग हैं, जो इस हिंदुस्तान को ख़त्म होने नहीं देना चाहते हैं।